তেইশতম ভারত রাশিয়া বার্ষিক শীর্ষ সম্মেলন উপলক্ষে দুদিনের ভারত সফরে রাশিয়ার রাষ্ট্রপতি ভ্লাদিমির পুতিন আজ নতুন দিল্লিতে হায়দ্রাবাদ হাউসে রুশ রাষ্ট্রপতির সঙ্গে দ্বিপাক্ষিক বৈঠক করেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী পুতিনের ভারত সফরকে ঐতিহাসিক বলে বর্ণনা করেছেন প্রধানমন্ত্রী পুতিনের পাশে বসে প্রধানমন্ত্রী বলেন বিশ্ব মঞ্চে ভারত নিরপেক্ষ নয় ভারত শুধুমাত্র শান্তির পক্ষে पहली यात्रा আর ভারত स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की एक मजबूत মজবুত रखी गई थी मेरे लिए पर्सनली भी खुशी की बात है कि आपके साथ मेरे परिचय को और संबंधों को उसको भी पच्चीस ऐसे पिछले दिनों विश्व समुदाय के सभी नेताओं से भी जब भी मेरी बात हुई और उन्होंने जो विस्तार से मेरे चर्चा की मैंने हमेशा कहा है कि भारत न्यूट्रल नहीं है भारत का पक्ष है और वो पक्ष शांति का है हम शांति के हर प्रयासों का समर्थन करते हैं और हम शांति के हर प्रयासों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के करके खड़े हैं पूरे विश्व ने कोविड से लेकर के अब तक कई संकटों से गुजरा है हम आशा करते हैं कि बहुत ही जल्द विश्व को चिंताओं से मुक्ति मिलेगी और एक सही दिशा में प्रगति के राह पर विश्व समुदाय को एक नई आशा पैदा होगी